मॉन्टर एलसी टैबलेट ये एक एंटी एलर्जी मेडिसिन है जो एलर्जी, अस्थमा और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम यानी कि सर्दी, जुकाम, नाक का बहना, खांसी, नाक और कान में खुजली होना, इन सब प्रॉब्लम्स के लिए यूज की जाती है। ये टॉप कंपनी की तरफ से बनाई जाती है जो कि आपको मेडिकल शॉप पे आसानी से मिल जाएगी। अडल्ट्स की बात की जाए तो ये रोजाना एक टैबलेट दी जाती है, मगर प्रॉब्लम ज्यादा हो तो 2 टाइम भी दे सकते हैं। और चिल्ड्रंस में ये डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेना चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो किसी किसी पेशेंट में ही दिखाई देते हैं, जैसे पेट खराब होना, सर दर्द होना या नींद आना, या फिर हार्ट बीट बढ़ जाती है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।